हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका टेक हाउस चैनल में। आज हम बात करने वाले हैं ऑनर 9N की। तो सबसे पहले अनबॉक्सिंग आपसे को सिर्फ टेक हाउस में देखेंगे। सबसे पहले आप हैंडसेट को देख सकते हैं, बहुत ही शानदार स्लिम डिज़ाइन फ़ोन है। तो इसमें आपको क्या क्या मिलने वाला है, तो सबसे पहले मैं इसको बूट करके साइड में रख देता हूँ। तब तक आपको इस बॉक्स में क्या क्या मिलने वाला है उसके बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले बॉक्स में आपको सिम इजेक्टर भी मिलने वाला है। उसके बाद आपको ट्रैवल चार्जर और एक बार डाटा केबल मिलने वाली है और एक क्विक गाइड, जिसके बारे में कोई बात नहीं करनी था तो इसको साइड में रख देते हैं। इसमें आपको एक कवर भी मिलने वाला है जो कि नॉर्मल सा कवर है, फिर भी आपके फ़ोन को प्रोटेक्ट रखेगा। तो फ़ोन देख सकते हैं बूट हो चुका है। इसमें आप देख सकते हैं पहले से भी सब सेटिंग करके रखते हैं। इसकी मेन हाईलाइट है कैमरा। तो सबसे पहले इसका कैमरा ही ओपन करके देखते हैं कैमरा कितना शानदार है। फ्रंट कैमरा आप देख सकते हैं, बिल्कुल बहुत ही शानदार कैमरा है। इसमें आपको फोटो मोड मिल जाता है, वीडियो मोड मिल जाता है, तो सभी चीज़ें आपको इसमें मिलने वाली हैं। रेयर कैमरा पर देख सकते हैं, डुअल कैमरा है तो फोकसिंग की कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। बहुत ही शानदार फोटो आते हैं डुअल कैमरा से। डुअल कैमरा से फोकसिंग की प्रॉब्लम पूरी तरह से खत्म हो जाती है। इस वजह से डुअल कैमरा आजकल फैशन में गया है। मोबाइल में डुअल कैमरा लोग पसंद करते हैं आजकल डुअल कैमरे वाले फ़ोन। आपको कैसा लगता है डुअल कैमरा वाला फ़ोन, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। और आपको स्लिम डिज़ाइन इसकी बहुत ही शानदार, पीछे भी गिलास है, बैक में जो गिलास पैनल है वो बहुत ही शानदार है। फ़ोन को आप देख सकते हैं 8.0 पर EMUI 8 ऊपर ये काम करता है, तो बहुत ही शानदार फ़ोन है। आपके लिए इंटरनल बैटरी इसमें मिलने वाली है, पीसी कवर जो मैंने आपको बताया, इसमें कवर मिलने वाला है, डाटा केबल मिलने वाली है, ट्रैवल चार्जर। इसके बाद मैं आपको इसके स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करूँ तो इसमें ऑक्टा कोर CPU जो कि 2.3 GHz की 4 कोर हैं और 1.6 GHz की 4 कोर पर ये वर्क करता है। 3GB रैम, 32GB इंटरनल मेमोरी, एंड्रॉयड OS 8.0 और ये EMUI 8 के साथ ही काम करता है। इसके साथ आपको वॉल्टी सपोर्ट इसमें मिलने वाला है, फिंगरप्रिंट सेंसर, 3000 mAh की बैटरी मिलने वाली है, 2.5 HD का कर्व ग्लास इसमें मिलने वाला है, फेस अनलॉक और फुल नॉच डिस्प्ले जो कि इसकी मेन हाईलाइट है, और 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा जो कि बहुत ही शानदार इसमें मेन हाईलाइटेड करके। और सबसे बड़ी बात, एक फ़ोन मेड इन इंडिया है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल।